और देखिए कफ वालों के लिए यूनानी में एक तो ये है कि 5-6 महीने का इलाज है। किसी को जल्दी फ़ायदा हो जाए तब भी 5 महीने करना है, और देर में हो तब भी। तो उसके लिए उन्नाब, सपिस्तान, अलसी 100-100 ग्राम लेकर इसमें 20 ग्राम पीपलें मिलाएं और पाउडर बना के 1-1 चम्मच सुबह शाम गर्म पानी से लेना बेहतर है। और इसके लिए एक माजून भी है, माजून आर केयर। माजून आर केयर आप सुबह शाम इसी तरह लेने से भी फ़ायदा मुमकिन है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।